अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मुजीबुल हसन और आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ अपने इस यूट्यूब के चैनल पर। आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड। ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल कराई जाती है उन पेशेंट्स में जिनमें इस तरह की कैफियत पाई जा रही हों, जैसा कि उन्होंने नशा वगैरह किया हुआ होता है। अब जब किसी शख्स ने नशा वगैरह किया हुआ होता है तो उसमें किसी भी चीज़ के एहसासात नहीं पाए जा रहे होते, बल्कि उसकी जो बॉडी होती है वो तकरीबन सुन्न हुई भी होती है। इस तरह के अफराद अक्सर किसी भी चीज़ को टिकटिकी बांधे हुए देखते रहते हैं, ना कुछ बोल रहे होते हैं, ना उनके अंदर इतनी ज़्यादा ताकत और तवानाई पाई जा रही होती है। अब इसके अलावा जो ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन है ये स्नोरिंग की कंडीशन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। स्नोरिंग जिसे हम खराटे कहते हैं। अब नींद के दौरान कुछ अफराद को खराटे लेने की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा फेस करनी पड़ रही होती है। एवं ये जो खराटे लेने वाली कैफियत होती है ये उस मुतलका शख्स को नहीं मालूम होती, लेकिन उसके आसपास जो अफराद होते हैं वो उसे इस चीज़ के रिलेटेड बताते हैं। लेकिन ये भी चीज़ देखने मिलती है कि जब कोई इंसान काफ़ी ज़्यादा गहरी नींद में चला जाता है तो अक्सर औक़ात तब ये स्नोरिंग की प्रॉब्लम, खराटों की आवाज़ें आना स्टार्ट होती हैं। अब इस कंडीशन के अलावा ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन सीवियर किस्म की कॉन्स्टिपेशन के हवाले से भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहती है। इस वीडियो में हम ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन के रिलेटेड डिटेल से डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ बेल आइकन की घंटी को लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में आपको मिलती रहें। अपने ट्रीटमेंट के हवाले से अगर आप मेरे साथ रब्ता करना चाहते हैं तो फीस पे करने के बाद आप व्हाट्सएप के ऊपर इस दिए गए नंबर पे मेरे साथ रब्ता कर सकते हैं। होम्योपैथी में एक ही मेडिसिन कई तरह की सिम्टम्स के लिए अपना रोल प्ले कर रही होती है। इसी हिसाब से जो ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन है ये स्नोरिंग की कंडीशन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहती है। इसके अलावा सीवियर किस्म की कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहती है और जिन अफराद में काफ़ी ज़्यादा बेहोशी की तरह की इलामात पाई जा रही हों उनमें भी ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहती है। सबसे पहले डिस्कस करते हैं स्नोरिंग खराटों की प्रॉब्लम के हवाले से। अब स्नोरिंग की कंडीशन वो होती है जिसमें पेशेंट जब नींद में जाता है तो वो अपना मुंह खोल के सोएगा। अब जब वो मुंह खोल के सोएगा तो एक हार्श किस्म का साउंड डेवलप होने लग पड़ेगा। अब वो इंसान खुद तो नींद में होगा तो उसे इस रिलेटेड नहीं मालूम हो पाएगा, लेकिन जो उसके आसपास अफराद मौजूद होंगे वो इस आवाज़ को बआसानी सुन सकेंगे और काफ़ी ज़्यादा इससे इरिटेट होंगे। इस कंडीशन के हवाले से काफ़ी ज़्यादा अफराद परेशान होते हैं, लेकिन वो कई तरह की मेडिसिन के रिलेटेड सर्च करते हैं लेकिन उन्हें कोई भी मेडिसिन नहीं मिल पाती। होम्योपैथी में इस हवाले से ओपियम जो होम्योपैथिक मेडिसिन है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। सेकंड, अब हम डिस्कस करते हैं कॉन्स्टिपेशन के रिलेटेड। वैसे तो होम्योपैथी में कॉन्स्टिपेशन के हवाले से काफ़ी ज़्यादा मेडिसिन मौजूद हैं, लेकिन कॉन्स्टिपेशन की बेसिक जो काज होती है उसको मद्देनजर रखते हुए यही मेडिसिन अप्लाई कराई जा रही होती है। ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन कॉन्स्टिपेशन के उन पेशेंट्स में अप्लाई कराई जाती है जिनकी इंटेस्टाइनल जो रिदम होता है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो होता है। जिस तरह से हमारा हार्ट पंप कर रहा होता है इसी तरह से हमारी जो इंटेस्टाइन्स होती हैं इनमें भी आहिस्ता आहिस्ता एक रिदम पैटर्न पाया जा रहा होता है पंपिंग का। जूं-जूं ये पंपिंग होती जाती है उसी तरह से जो स्टूल होता है वो आगे की तरफ बढ़ता जाता है। लेकिन जब ये रिदम काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाता है तो इन पेशेंट्स में सीवियर किस्म की कॉन्स्टिपेशन देखने मिलेगी। इवन जो स्टूल पासिंग के डेज़ होंगे वो तकरीबन 3 से 4 दिन के वक्फे से पाए जा रहे होंगे। इन पेशेंट्स को जब भी स्टूल पास होगा तो वो काफ़ी ज़्यादा सुद्दी-नुमा होगा और जब कभी-कभार इस तरह के अफराद कोई चीज़ ज़्यादा खा लेंगे और स्टूल खारिज नहीं हो पा रहा होगा तो उस बेस पे इनको काफ़ी ज़्यादा सीवियर किस्म का पेन भी स्टार्ट हो जाएगा अपने पेट में। अब इन तमाम तर कंडीशंस के लिए जो ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। जो रिदम काफ़ी ज़्यादा स्लो हुआ हुआ होता है इंटेस्टाइन्स का उनको नॉर्मल पोजीशन के अंदर लेकर आती है और पेशेंट को जो स्टूल होता है वो आहिस्ता आहिस्ता फिर डेली पास होने लग पड़ता है। कुछ कंडीशंस के अंदर इस मेडिसिन को थोड़ा लंबा अरसा यूज़ करना पड़ता है, जैसे कि तकरीबन 1.5 से 2 महीने तक लगातार यूज़ करना पड़ता है और कुछ पेशेंट्स में ये भी देखने मिला है कि जब उन्होंने 1 हफ्ते तक लगातार मेडिसिन यूज़ की है तो उनकी जो कंडीशंस थी ये तकरीबन 90 टू 95% ठीक हो गई है।
ये डिपेंड करता है पेशेंट की डिजीज़ की कंडीशन पे कि वो कितनी ज़्यादा सीवियर है। अगर तो कंडीशन काफ़ी ज़्यादा सीवियर होगी तो फिर मेडिसिन भी थोड़ा लंबा अरसा ही इस्तेमाल करनी पड़ेगी। अब हम डिस्कस करते हैं कि ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन जो बेहोशी की कैफियत पाई जा रही होती हैं उनमें क्या रोल प्ले करती है और कौन कौन सी सिम्टम्स में अपना किरदार अदा करती है। वैसे तो जब इस तरह की कैफियत बनना स्टार्ट होती है तो उसमें जो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है उसमें बेसिकली ब्रेक डाउन पाया जा रहा होता है। जब काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे वीकनेस स्टार्ट होती है तो उस बेस पे जिस्म के अंदर ये तमाम तरह कैफियत डेवलप होती हैं जिसमें हमें अपने जिस्म में मुख्तलिफ़ किस्म के इस तरह के एहसास महसूस होंगे कि हमारे बॉडी के जो मुख्तलिफ़ आर्गन्स हैं ये अपना फंक्शन परफॉर्म करना छोड़ गए हैं। आपने कुछ अफराद को देखा होगा कि उनकी नींद इस किस्म की गहरी होती है कि अगर उनके पास ढोल भी बजा दिया जाए तो वो नहीं उठ पा रहे होंगे। अब यहीं से वाज़ेह होता है कि ये जो अफराद हैं इनमें बेहोशी की तरह की अलामात पाई जा रही है। इस तरह के जो अफराद होते हैं इनमें ये मेडिसिन अपना काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। या इसके अलावा वो अफराद जो रात के टाइम तो सही तरह से नींद कर लेते हैं लेकिन नींद के दौरान उनको ख्वाब काफ़ी ज़्यादा डरावने आ रहे होते हैं। जैसा कि इन अफराद के ख्वाब में इनको कैट्स वगैरह, डॉग्स वगैरह या मुख्तलिफ़ किस्म के जो और एनिमल्स हैं ये इनको काफ़ी ज़्यादा दिखाई देंगे। बच्चों में ये जो प्रॉब्लम है ये काफ़ी ज़्यादा पाई जा रही होगी। इसी तरह से अगर बड़ी उम्र के अफराद में अगर बात की जाए तो वो जब रात को नींद में होंगे तो उनकी जो नींद होती है वो थोड़ी-सी डिस्टर्ब होगी। जैसे पहले मैंने तज़किरा किया है कि बेहोशी की तरह की नींद पाई जा रही होगी, लेकिन जो बड़ी उम्र के, बूढ़ी उम्र के अफराद होंगे, उनमें कैफ़ियत इस तरह की होंगी कि वो जब रात को सोएँगे तो किसी भी जानवर की आवाज़ से वो अचानक से चूक जाएँगे। उनको ख्वाब वगैरह तो कम ही देखने में मिल रहे होंगे इस तरह के, लेकिन उनमें ये अलामत पाई जा रही होगी कि वो अचानक से चूक जाएंगे। जाग जाने के बाद उनको ऐसे फील होगा कि उनके जिस्म में किसी भी किस्म की हरकत नहीं पाई जा रही या उनको अपना दिमाग आहिस्ता आहिस्ता मौफ होता हुआ महसूस होता होगा। ये वो कंडीशंस हैं जो कि ओपियम मेडिसिन के पेशेंट्स के अंदर पाई जा रही होंगी। इस तरह के अफराद में एक सिम्टम काफ़ी ज़्यादा कॉमन पाई जा रही होगी कि इनका बॉडी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा गर्म होगा और उसके अलावा इनको ठंडी जगह के ऊपर ही हमेशा नींद वगैरह आती होगी। जब ये किसी गर्म जगह के ऊपर रहते होंगे तो उस टाइम इनको एक तो काफ़ी ज़्यादा पसीना आएगा और काफ़ी ज़्यादा उलझन वगैरह महसूस होने लग पड़ेगी। लेकिन किसी गर्म जगह के ऊपर होने के बावजूद भी इनमें गनूदगी की जो कैफियत होगी वो उसी तरह से ही पाई जा रही होगी। अब हम डिस्कस करते हैं कि इन तमाम तर कंडीशंस के लिए ओपियम होम्योपैथिक मेडिसिन को आपने यूज़ कैसे करना होगा। स्नोरिंग, खराटों की प्रॉब्लम के हवाले से इस मेडिसिन को आपने 200 पोटेंसी के अंदर इस्तेमाल करना है। 5 कतरे सुबह, 5 कतरे दिन के टाइम और 5 कतरे शाम के टाइम आपने इस्तेमाल करने होंगी खाने से पहले। अब जब ये प्रॉब्लम आपको आहिस्ता आहिस्ता बेहतर महसूस होने लग पड़े तो फिर आपने इस मेडिसिन को जस्ट 2 टाइम ही इस्तेमाल करना है, सुबह शाम, और फिर लास्ट पे 1 टाइम इस्तेमाल करके मेडिसिन को स्टॉप कर देना होगा। सीवियर किस्म की कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम में इस मेडिसिन को आपने 30 पोटेंसी या फिर 1 एम पोटेंसी के अंदर इस्तेमाल करना होगा। 30 पोटेंसी में इस मेडिसिन की 5 ड्रॉप सुबह, 5 ड्रॉप दिन के टाइम और 5 ड्रॉप शाम के टाइम आपने इस्तेमाल करने हैं। अगर तो कंडीशन काफ़ी ज़्यादा सीवियर है तो फिर आपने 1 एम पोटेंसी में इस्तेमाल करना है इस मेडिसिन को, लेकिन बेहतर यही है कि आपके जो अपने होम्योपैथिक डॉक्टर होंगे या आपके एरिया में जो फेमस होम्योपैथिक डॉक्टर हों उनके साथ मशवरा करने के बाद ही आपने मेडिसिन को यूज़ करना है। जो मेडिसिन की डोज़ वो प्रिस्क्राइब करेंगे उसी तरह से ही आपने फिर इसे यूज़ करना होगा। गनूदगी की या बेहोशी वाली जो कैफियत पाई जा रही होंगी उसमें आपने इस मेडिसिन को 200 पोटेंसी में इस्तेमाल करना है। अब ऐसी कंडीशन में आपने इस मेडिसिन के साथ जलसीमियम को 200 में यूज़ करना है। दोनों मेडिसिन के 5 ड्रॉप सुबह शाम आपने यूज़ करने होंगी खाने के बाद। इस मेडिसिन के ड्यूरेशन में कोशिश करें कि सब्ज़ी वगैरह और फ्रूट्स वगैरह ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कराया जाए। उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। कोई भी क्वेश्चन हुआ इस होम्योपैथिक मेडिसिन के हवाले से तो आप कमेंट्स के अंदर पूछ सकते हैं, या अगर आप अपने ट्रीटमेंट के हवाले से मेरे साथ रब्ता करना चाहते हैं तो फीस पे करने के बाद आप व्हाट्सएप के ऊपर इस दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।